નમસ્કાર આપ જોઈ રહ્યા છો સ્પાર્ક ટુડે ન્યૂઝ નવસારી શહેરના શહીદ ચોક વિસ્તારમાં એનએમસીની કાર્યવાહી દબાણ વિભાગની ટીમે ગેરકાયદેસર દબાણ કરતા વેપારીઓ સામે દંડાત્મક કાર્યવાહી કરી છે જૂના કાટમાળના વેપારીઓ પાસે દબાણ બદલ સોળ હજારનો દંડ વસૂલ કર્યો છે આશરે પચાસ વર્ષથી વધુથી કાટમાળના વેપારી વિરુદ્ધ દબાણ સામે કાર્યવાહી કરવામાં આવી છે જ્યારે આવતીકાલે વેપારીઓ મહાનગરપાલિકા કચેરીએ કમિશનરને રજૂઆત કરવા જશે मेरा नाम फिरोज खान पठान है हुआ। आज ये हुआ कि हमने सुबह धंधा लगाया और हमको किसी तरह का कोई अल्टीमेटम देने में आया नहीं ना हमको खबर भी नहीं हमने माल वगैरह सब लगा लिया और उसके बाद जो है अचानक से वो गाड़ियां लेकर आए और सारा माल भरने लगे हमने कहा भाई रुक जाओ हमको मोहलत दो तो ताकि हम हमारा इंतजाम करें लेकिन वो भरने लगे फिर बातचीत करने के बाद जो है दो जो है दो हजार रुपये डर लगाया और अब ये कहते हैं कि यहाँ धंधा आईन मत लगाना हमको ऊपर से ऑर्डर है लेकिन साहब ये इतने सारे परिवार जाएंगे कहाँ कई लोगों के पेट बलते हैं यहाँ टेम्पो वाले हैं मजदूर है सामान बिकता है तो भाड़ा मारते हैं टेम्पो वाले भी हैं फिर मजदूर है मकानों के सामान चलाते हैं तो एक दुकान के जरिए समझो आठ दस दुकान लगती है तो कम से कम दो सौ ढाई सौ लोगों का घर चलता है अब ये बंद हो जाएगा तो समझो कई लोगों का कारोबार बंद हो जाएगा अब ये लोग जाएंगे कहाँ और कमाएंगे क्या और खाएंगे क्या तो हमारी साफ से और जो है नगर पालिका कलेक्टर चीफ ऑफिसर जो भी है जिनके हाथ में ये नौसारी का सारा तंत्र है और जो एक्शन ले रहे हैं तो वो इसके बारे में भी कुछ सोचे कि ये गरीब लोग जो रोड़ों पे धंधे करके अपने घर चला रहे हैं तो ये जाएंगे कहाँ उसका तो आपको कोई रास्ता निकाले यही हमारी आपसे नम्र विनंती है